ये महिंद्रा का बोलेरो पिकअप है, BS6 है जो, इसके इंजन में आवाज़ आ गई है। कस्टमर से पूछा गया तो बोल रहे हैं ऑयल भी नहीं कम था और कूलेंट भी नहीं कम था, तो गाड़ी हिट भी हो गई और उसके वजह से इंजन में आवाज़ आ गया। अभी फ़िलहाल हम लोग निकालेंगे, इंजन को बाहर करेंगे और बाहर करके देखते हैं, अभी खोल के इंजन देखते हैं क्या होता है, क्या दिक्कतें हैं। बाहर इसको करेंगे और रोड देखते हैं, रोड हो सकता है बेंड हो, जिसे रोड तो फ़िलहाल देखा ही गया है, फिर भी आवाज़ वही है। तो अभी सब मैं बाहर इसको करूँगा, बाहर करके अभी देखते हैं क्या होता है। रोड बेंड हो या फिर हो सकता है, जहाँ तक अनुमान लगाया गया है कि इसका पिस्टन रिंग जो है कटा हुआ है। तो अभी खोला जा रहा है, अभी देखते हैं क्या होता है अंदर। रोड को बाहर निकालेंगे, बाहर निकाल के देखते हैं क्या होता है। बाहर रोड को निकाला जा रहा है, परी करके एक एक करके बाहर को निकाला जा रहा है। पूरी राड को निकाल के देखते हैं। अभी फ़िलहाल तो देखे ही है, राड को ठीक ही है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। पूरी राड को बाहर निकाल लिया गया। इस राड को पूरी तरह जांच करने के बाद ये राड सही है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। देख ही सकते हैं। अभी इस नाजिल को पूरी तरह से बाहर निकालेंगे, पाइप सब खोल के इसको बाहर करेंगे। फ़िलहाल अभी सभी पाइप को खोल दिया, साइलेंसर वगैरह सब कुछ खोल के बाहर मैंने कर दिया। उसको वीडियो में नहीं दिखा पाए, जो मेन चीज़ें हैं उसको मैं दिखा रहा हूँ वीडियो में। भी नाजिल वजिल को बढ़िया से खोल के निकाल लेंगे बाहर। अभी इसको खोल के निकाल लेते हैं नाजिल को। नाजिल को अच्छी तरीके से खोलेंगे और फिर बाहर कर लेंगे एक एक करके। ऐसे 12-13 का स्पैनर है, उसको आराम से डाल के और आगे पीछे करके हिला कर आराम से आप नाजिल को निकाल सकते हैं बाहर। बिल्कुल आसान तरीका है कि लेकिन देखें कि चूड़ी पे ना लगे। फ़िलहाल आप लोग आराम से करके उसको निकाल सकते हैं नाजिल को। 12 का स्पैनर उसको डाल के हिला के निकाल सकते हैं। सब निकाल लिए। हेड देख सकते हैं, पिस्टन से हेड पे लगा हुआ है और हेड जो है अंदर की तरफ दबा हुआ है। ये देखिए, पिस्टन अंदर भी दबा हुआ है। सब पिस्टन देखिए, ये दोनों पिस्टन एक बराबर रहना चाहिए, लेकिन ये वाला जो मिली से रख के दिखा रहा हूँ, ये पिस्टन थोड़ा नीचे की तरफ दबा हुआ है। तो अभी हम लोग चेम्बर को बाहर करेंगे, पूरे बोल्ट को बाहर खोल के करेंगे चेम्बर को बाहर। उसके बाद सब पिस्टन को निकालेंगे बाहर, देखते हैं पिस्टन में क्या हो सकता है। पूरी तरह से चेम्बर को मैंने अच्छी तरह से बोल्टों को खोल के बाहर अभी कर दिया। अभी देखिए, इसमें टुकड़ी मिलेंगी। देखिए, टुकड़ी देखने को मिल रही है आप लोगों को, छोटी छोटी टुकड़ी दिख रही है। और ये गाड़ी मात्र 22,000 चली है गाड़ी, इतने में ही इंजन से आवाज़ आ गया। अब कस्टमर बता नहीं रहा। फ़िलहाल अभी पिस्टन को बाहर निकालेंगे, फिर देखते हैं क्या होता है। पिस्टन का बोल्ट खोल के बाहर निकाल लिए और इसमें रिंग ही नहीं है। कि रिंग कहाँ चला गया। सबको यही लग रहा था कि रिंग से हो सकता है, रिंग का ही आवाज़ हो। रिंग नहीं है, तो पिस्टन को बाहर निकालते हैं, ठोक के देखते हैं क्या होता है। पिस्टन का रोड तो नहीं बेंड हो गया और पिस्टन को बाहर कर लिया जाएगा, फिर देखा जा रहा है क्या हो रहा है।
छोड़ दो। और ये लीजिए पिस्टन भी बाहर आ चुका है। पिस्टन पकड़ लेना है। पिस्टन तो ठीक है, इसका रॉड जो है एक बेरिंग में अंदर जरूर बताओ। इसका रॉड हिट हो गया, पूरा हिट होकर बेंड हो गया रॉड इसका। रॉड को नहीं दिखाता है। अभी रिंग को निकालते हैं, ये देखिए रिंग को निकला। रिंग देखिए पूरा रिंग जो है ऑयल के कारण घिस गया था। इस गाड़ी में ऑयल या तो ख़त्म हो गया हो, ख़त्म होगा नहीं क्योंकि टर्बो भी ठीक था। टर्बो भी ठीक होने के कारण हो सकता है टर्बो ख़राब हो, लेकिन टर्बो भी ठीक है, गाड़ी धुआं भी नहीं दे रही है। और कस्टमर बोल रहा है कि आयल भी नहीं, हमको लगता है आयल या तो चेम्बर की तरफ से